वेलकम टू हर्बल हिल्स। दोस्तों, जैसे कि हम सब जानते ही है कि कफ एंड कोल्ड एक बहुत ही कॉमन बीमारी है जो हमें कभी भी परेशान कर सकती है। पर आज के सिचुएशन कुछ और है। आजकल हमारा देश बहुत ही खतरनाक हेल्थ प्रॉब्लम से गुजर रहा है, जिसका एक महत्वपूर्ण लक्षण कॉमन कफ एंड कोल्ड भी है। इससे फाइट करने के लिए इम्यूनिटी एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। पर ऐसी क्रिटिकल सिचुएशन में प्रोफेशनल डॉक्टर्स का ओपिनियन लेना ही सबसे ज्यादा फायदेमंद होता है। तो आज हमारे साथ ऐसे ही एक एक्सपीरियंस्ड आयुर्वेदिक प्रोफेशनल मौजूद है, डॉक्टर दीप्ति शादरानी। ये एक रिनाउंड BAMS आयुर्वेदिक डॉक्टर है जो पिछले 20 सालों से राजकोट में एंशिएंट मेडिकल साइंस प्रैक्टिस कर रही है। सो लेट्स सी व्हाट आर हर व्यूज एंड रिकमेंडेशन ऑन दिस हेल्थ कंडीशन। मैं दीप्ति शादरानी गढ़िया पिछले 20 सालों से राजकोट आजी वसाहत में गुजरात में अपना जनरल प्रैक्टिस कर रही हूँ। काफ़ी टाइम से मैं कफ और कोल्ड के लिए और कफ और कोल्ड का जो भी सीज़न है उसमें प्रिकॉशन के लिए भी कॉफिल्स को यूज़ कर रही हूँ अपने पेशेंटों में, और बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। कॉफिल में अल्टीमेट सब इंग्रेडिएंट्स तुलसी, भारंगी, कंटकारी, यष्टि मधु और चीनी, दालचीनी सब मिलाया गया है। इम्यूनिटी बूस्टर भी है और कफ एंड कोल्ड में अच्छे से अच्छा रिजल्ट देता है। सबसे उसका अच्छा पार्ट ये है कि वो यूज़ करने में सबसे अच्छा है। वो हॉट वाटर में सिर्फ टेबलेट डालने से एक चाय की तरह हो जाता है। पेशेंट को लगता भी नहीं है कि मैं मेडिसिन कोई ले रहा हूँ, और ऐसे ही यूज़ कर सकता है। प्रिकॉशन के लिए अभी कोरोना वायरस जो है उसमें वो प्रिकॉशन के लिए भी यूज़ कर सकता है, और कोई भी फ्लू हो आप पहले से ही इसको इम्यूनिटी बूस्टर के लिए और कफ एंड कोल्ड को जल्दी से मिटाने के लिए दे सकते हैं। दोस्तों, किसी ने बहुत ही सही कहा है, प्रिवेंशन इज ऑलवेज बेटर देन क्योर। सो देर किस बात की, अपने रेगुलर टी को हमारे 100% शुगर फ्री हर्बल कॉफिल टी से रिप्लेस करिए और देखिए कि कैसे ये टी कफ कोल्ड को घटाने में और इम्यूनिटी इंप्रूव करने में मदद करती है। सो इम्यूनिटी बढ़ाओ, कफ एंड कोल्ड को होने से बचाओ। स्टे हेल्दी, स्टे फिट।